हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जेके हिंदी यूट्यूबर पर। आज हम एक माउस का अनबॉक्सिंग करेंगे जो कि इस सेल में हमने मंगाया है स्नैपडील से, और देखेंगे कि माउस कितना अच्छा है। बहुत ही सस्ते में मुझे मिल गया है, 600 के आसपास का था उस सेल में, उस तरह मतलब मार्केट में, और डिस्काउंट पे मुझे 200 से भी नीचे में मिला है। और ये बहुत ही अच्छा मुझे डील मिली है, और इसका हम अनबॉक्सिंग करेंगे और देखते हैं इसमें। उधर से हमें तो कुछ लगता नहीं है कि इसमें माउस होगा, लेकिन अब देखते हैं इसमें क्या क्या मिल रहा है उधर से। और इसमें तो ऊपर से दिया गया है एक छोटा सा एड्रेस वगैरह है, जो इसमें एड्रेस आता है सारे, और ये डिटेल छोटी मोटी है, इसको साइड में रखते हैं। और बहुत ही लंबा डिटेल है, चलिए इसे जाने दीजिए। अब इसे हम अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसमें कुछ मिलता भी है कि नहीं। आपको बैकग्राउंड कैसा लग रहा है बताइएगा जरूर। और इसका जो पैकिंग है बहुत ही हमको अच्छा नहीं लगा, इसलिए कि वो गिर भी सकता है और इस तरह इसमें निकल भी सकता है, किसी का भी दूसरे का भी पैकेट हमारे पास आ सकता है। लेकिन अब देखते हैं स्नैपडील वालों की क्या हाल है। अमेज़न से हमने तो मंगाया, अब तक सही सब कुछ निकला है, लेकिन इसका देखते हैं इसमें क्या है क्या नहीं। पैकिंग लगता है बहुत ही अच्छी है, इस वजह अभी खुला तो नहीं। क्या है अंदर? ओह, इतना छोटा सा पैकेट। आपको क्या लगता है इसमें माउस होगा? हमें तो नहीं यकीन हो रहा है, लेकिन चलिए अब मंगा लिए हैं तो अब देखना तो पड़ेगा ही। वैसे तो ऊपर से सेफ्टी बहुत अच्छी है, अब थोड़ा देख लीजिए सेफ्टी आप भी, कितनी अच्छी सेफ्टी है। आपको क्या लगता है इसमें माउस है? हमें तो नहीं लगता इसमें माउस है, लेकिन चलिए देखते हैं। पैकिंग खोल ये तो लगता है माउस नहीं है। अभी तो गिर ही जाता नीचे, तो टूट ही जाता। क्या आपको लगता है कि माउस है? ये देखिए ये डिब्बा। अब आपको लग रहा है कि माउस है? अब देखिए ये है माउस, वायरलेस माउस है, जो कि बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत ही खूबसूरत। और इसकी ब्रांडिंग वगैरह भी बहुत सही है, डिटेल देख लीजिए। थोड़ा लाइट आ रही है उधर से, इसी वजह से सही दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए इसको हम ओपन करते हैं। भाई किधर से ओपन होगा? ये देखिए माउस। ये ऊपर से दिया गया है कुछ, और ये देखिए ये है माउस। ये भी कुछ सेफ्टी के लिए लगाया गया था। और ये है माउस, पीछे बैटरी लगाने के लिए जगह है। जो कि 2 से लगेगा, पतला वाला। और ये है उसका वायरलेस, जो कि आपके पीसी या लैपटॉप में लगेगा और मोबाइल में भी अच्छा चलेगा। वैसे तो हम खास करके मोबाइल के लिए ही मंगाए हैं, जो कि हमें कुछ माउस से भी कुछ काम करना था मोबाइल में, जो भी हो। अब इसको इसमें लगाते हैं और चल के। इसके साथ एक कमी है, बैटरी नहीं दी है उन लोगों ने, हमें बहुत ही अच्छा फील नहीं हो रहा है। कम से कम बैटरी तो होनी चाहिए थी इसमें। जो भी हो, अब तो आ गया है तो अब बैटरी चलना पड़ेगा मार्केट में बैटरी लाने के लिए। और टाइपिंग वगैरह तो ठीक ठाक लग रहा है। आपको कैसा लगा आप बताइएगा। आप तो इसे हम यूज करेंगे, उसके बाद इसका एक्सपीरियंस बताएंगे कि अच्छा चल रहा है कि नहीं चल रहा है। लेकिन कुछ डिटेल इस पे दिया हुआ है,
डिटेल में कुछ खास नहीं है, 1200 DPI UPI ये सब दिया है, मतलब विंडोज 10 XP, विंडोज 7, 8 सब में चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ठीक है, तो इस वीडियो का हम यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आपको ये माउस कैसा लगा बताइएगा और कमेंट करिएगा कि ये 600 का के आसपास का था, जो कि हमें मिला है 200 से भी कुछ नीचे में, और अच्छा खासा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक